आज का सफ़र है दिल्ली के दिल में बसी एक ऐसी जगह का जहां आते ही दिल को एक अलग ही सुकून मिलता है, गुरुद्वारा बंगला साहिब। आज मैं आपको ले चलता हूं बंगला साहिब के कंप्लीट वर्चुअल टूर पर। एंट्रेंस से लेकर दरबार साहिब, ब्यूटीफुल सरोवर, लंगर और इस पूरी पीसफुल प्लेस के एक्सपीरियंस तक। बंगला साहिब का सिख हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्शन है। ये वही जगह है जहां सिखों के 8वें गुरु हरकृष्ण साहिब जी दिल्ली आए थे। उस वक्त दिल्ली में एक सीरियस एपिडेमिक फैला हुआ था और गुरु साहिब ने बिना किसी भेदभाव के लोगों की सेवा और मदद की। इसी सेवा और कंपैशन की याद में बंगला साहिब आज भी लोगों के लिए बहुत स्पेशल है। मैं एंट्रेंस से अंदर आते ही सबसे पहले यहाँ का ब्यूटीफुल व्हाइट आर्किटेक्चर और गोल्डन डोम्स नोटिस होते हैं। लेकिन इस जगह की ब्यूटी सिर्फ आर्किटेक्चर में नहीं है, यहाँ का पीसफुल एनवायरनमेंट ही सबसे स्पेशल है। और अब सामने है बंगला साहिब का ब्यूटीफुल सरोवर। सरोवर के पास बैठना अपने आप में एक पीसफुल एक्सपीरियंस है। पानी में गुरुद्वारा का रिफ्लेक्शन, आसपास का काल्म एटमॉस्फेयर और बैकग्राउंड में गुरबानी की आवाज। दिल्ली जैसे बिजी सिटी में ऐसी फीलिंग मिलना रियली स्पेशल है। आप यहाँ सिर्फ साइट सीइंग के लिए नहीं, बल्कि कुछ वक्त रुकने, अपने थॉट्स को स्लो करने और खुद से कनेक्ट करने के लिए भी आ सकते हो। अब चलते हैं दरबार साहिब की तरफ। यहाँ का एटमॉस्फेयर और भी स्पिरिचुअल फील होता है। लोग क्वाइटली बैठकर गुरबानी सुनते हैं, मथा टेकते हैं और अपनी अरदास करते हैं। अगर आप पहली बार बंगला साहिब आ रहे हो तो थोड़ी देर यहाँ शांति से बैठना जरूर, क्योंकि कभी कभी किसी जगह की ब्यूटी कैमरा में कैप्चर करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उस जगह की फीलिंग को एक्सपीरियंस करना। बंगला साहिब की सबसे ब्यूटीफुल चीजों में से एक है यहाँ की सेवा। कोई जूते संभाल रहा है, कोई सफाई कर रहा है, कोई लंगर में सेवा कर रहा है और कोई विजिटर्स की हेल्प कर रहा है। यहाँ सेवा के लिए किसी स्टेटस या बैकग्राउंड की जरूरत नहीं होती, बस दिल में सेवा का भाव होना चाहिए। और अब आते हैं गुरुद्वारा के एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट पर, लंगर सिख ट्रेडिशन का एक पावरफुल एग्जाम्पल है इक्वालिटी का। यहाँ सब लोग एक साथ बैठकर खाना खाते हैं। कोई रिच है या पुअर, कोई किसी भी बैकग्राउंड से बिलोंग करता है, लंगर में सब इक्वल है। यहाँ फूड सिर्फ खाना नहीं होता, बल्कि सेवा और प्यार के साथ दिया जाता है। इसके पीछे एक ब्यूटीफुल मैसेज है, सब इंसान बराबर है। अगर आप गुरुद्वारा का कंप्लीट टूर कर रहे हैं तो यहाँ के हिस्टोरिकल सेक्शंस को भी जरूर देखिए। सिख हिस्ट्री और गुरु साहिब से जुड़ी इंफॉर्मेशन आपको इस जगह को और डीपली समझने में हेल्प करती है। और ऑनेस्टली, जब आप किसी हिस्टोरिकल प्लेस की स्टोरी समझ लेते हो तो उस जगह को देखने का एक्सपीरियंस कंप्लीटली डिफरेंट हो जाता है। बंगला साहिब की एक और स्पेशल बात है, दिन के किसी भी टाइम आओ, यहाँ के एटमॉस्फेयर में एक अलग कंसिस्टेंसी मिलती है। आउटसाइड दिल्ली चाहे कितनी भी फास्ट हो, अंदर आते ही जैसे टाइम थोड़ा स्लो हो जाता है। आप कुछ मिनट्स के लिए फोन साइड में रख सकते हो, सरोवर के पास बैठ सकते हो, गुरबानी सुन सकते हो और बस उस मोमेंट को एंजॉय कर सकते हो। और शायद इसी वजह से दिल्ली में रहने वाले लोग बार बार बंगला साहिब आना पसंद करते हैं। कभी फैमिली के साथ, कभी फ्रेंड्स के साथ और कभी सिर्फ अपने आप के साथ। कभी कभी लाइफ में हमें किसी बड़े सॉल्यूशन की जरूरत नहीं होती, बस थोड़ी देर शांति से बैठना होता है, अपने थॉट्स को स्लो करना होता है और ग्रेटफुल फील करना होता है। और शायद बंगला साहिब इसी फीलिंग की याद दिलाता है। अगर आपने अभी तक गुरुद्वारा बंगला साहिब विजिट नहीं किया है तो एक बार जरूर आइए। और अगर आप ऑलरेडी आ चुके हैं तो कमेंट करके बताना कि आपको यहाँ की सबसे स्पेशल चीज क्या लगती है, सरोवर, दरबार साहिब, लंगर या यहाँ का पीसफुल एटमॉस्फेयर। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। सतनाम श्री वाहिगुरु जी।
ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ